एक दिन भगवान श्री राम लंका विजय के बाद अयोध्या लौटे। उनके साथ भक्त हनुमान भी थे। अयोध्या पहुंचकर श्री राम ने हनुमान से कहा, हे प्रिय भक्त, तुम्हारे बिना यह कार्य संभव न था। हनुमान ने विनम्रता से उत्तर दिया, प्रभु, मैं तो आपका सेवक हूं, सब आपकी कृपा है। श्री राम ने उन्हें गले लगाया और कहा, तुम सदा अमर रहो और भक्तों के दुख हरते रहो। उस क्षण आकाश से पुष्पों की वर्षा हुई और पूरी अयोध्या जय श्री राम, जय हनुमान के नारे से गूंज उठी।